ये हमारा प्रोजेक्ट है GTH फेज़ 8 पार्क व्यू का। यहाँ पे हमारी बोनसाई आ जाती है और बिग साइज़ की इसमें देखें माशाल्लाह से इसकी ट्रिमिंग होने वाली है। सामने 3 स्पाइरल आ जाते हैं। इसके बाद यहाँ पे डिफरेंट टाइप के प्लांट्स और यहाँ पे वाटरफॉल आ जाती है। से एक यहाँ पे हमारा कॉर्नर आ जाता है। ट्रक की लैंडस्केपिंग करवाने के लिए आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारी सर्विस पूरे पाकिस्तान में है।